चलिए शुरू करते हैं आज हम लोग फिर से मैथ। लाइक अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन है, किसी वस्तु के मूल्य को 20% घटा दिया गया तथा पुनः घटे हुए मूल्य को 30% घटा दिया गया। बतलाएं कि वस्तु के मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए पहले क्या किया गया कि 100 रुपये का कोई चीज था, उसको 20% घटा दिया गया है। 20% घटा दिया गया यानी बचा क्या, 80। जितना भी था 100 रुपये की चीज था वो 80 रुपया में अब बिक रहा है। 20% घटा दिया गया है। कह रहे हैं कि पुनः घटे हुए मूल्य को 30% घटा दिया गया। मतलब ये जो है, जो घटा हुआ मूल्य है, इसको फिर से 30% घटा दिया गया। 30% घटा दिया गया यानी कि 70/100। ठीक है, अब देखिए इसको काट दीजिए, आपको 8 सत्ते 56, ये 56 रुपया में बिक रहा है। कह रहा है कि क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी कि 44 रुपया कम पड़ेगा। खर्च जो है 44% का कमी आएगा। चलिए इसी को हम लोग बहुत सिंपल वे में फॉर्मूला से या कई ट्रिक से बना सकते हैं। प्लस माइनस एक्स प्लस माइनस वाई प्लस माइनस एक्स वाई बाई 100। बस इतना ही याद रखना है। एक्स अगर कमी है तो माइनस, वृद्धि हो रहा है तो प्लस, कमी है तो माइनस, वृद्धि हो रहा है तो प्लस, कमी है तो माइनस और वृद्धि हो रहा है तो प्लस। बस इतना ही ध्यान रखना है। अब देखिए इस पर बस आप फॉर्मूला को पुट कर दीजिए। एक्स मान लीजिए 20 है तो घट रहा है तो -20। फिर क्या हो रहा है, फिर से घट रहा है y भी। इसको आपको क्या करना है, x मानना है और इसको y मानना है। फिर क्या हो रहा है, 30% घट रहा है तो -30। अब देखिए यहाँ पर ध्यान देना है कि आपको अगर ये दोनों माइनस माइनस है तो यहाँ प्लस रखना है। जो सिंपल आप जानते होंगे, माइनस इंटू माइनस इज इक्वल टू प्लस, प्लस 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 इंटू प्लस इज इक्वल टू प्लस, माइनस इंटू प्लस इज इक्वल टू माइनस, प्लस इंटू माइनस इज इक्वल टू माइनस। मतलब एक समान तरह का चिन्ह होता है तो प्लस हो जाता है और डिफरेंट है तो माइनस हो जाता है। तो देखिए यहाँ समान तरह का चिन्ह है तो इसी अनुसार यहाँ पर चिन्ह देना है। तो माइनस माइनस होता है प्लस, तो यहाँ आपको देना है प्लस। और एक्स वाई यानी कि दोनों को गुना करना है तो 20 × 30/100। बस सिंपल। ये 0 से 0 काट दीजिए, इस 0 से इस 0 को काट दीजिए। ठीक है, अब देखिए क्या बचा, तो बचा 30 और 20, 50 -50 -50 और यहाँ देखिए 3 दूना 6 प्लस 6 आएगा क्या, -44। यानी कि माइनस आने का मतलब है कि 44% कम हो रहा है या प्रभाव पड़ रहा है। ठीक है, यही आपका आंसर है। तो ये भी तरीका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या किया जा रहा है, 20% बढ़ाया, यानी कि अगर 100 रहा होगा तो 120 कर दिया गया लंबाई। ठीक है, और कह रहा है कि 120 फिर चौड़ाई बढ़ा दिया गया तो 120 का फिर बढ़ाया गया तो 130/100। ठीक है, इससे इसको काट दीजिए, इससे इसको काट दीजिए। देखिए क्या आ रहा है, 12 × 36 और 12 × 12 = 15, 156। यानी कि कितना बढ़ रहा है, 100 + 56। तो 100 तो था ही, बढ़ कितना रहा है, 56। तो यही 56% आपका आंसर है। इसी को अगर ट्रिक से बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। बढ़ रहा है चूंकि तो प्लस ही रखेंगे। 20 + 30 दोनों बढ़ रहा है और चूंकि प्लस प्लस दोनों रहेगा, दोनों बढ़े तो यहाँ भी प्लस 20 × 30/100। ठीक है, 0 से 0 काटिए, 0 से 0 काटिए। देखिए यहाँ क्या हो रहा है, 30 और 20 50 जोड़ 3 दूना 6 इक्वल टू 56%। तो ये भी तरीका है बनाने का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कह रहा है कि एक बेईमान दुकानदार
खरीदते समय 10% तथा बेचते समय 10% बेईमानी करता है, तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत बताइए। तो होगा, पहली बात तो ये कि होगा लाभ ही, क्योंकि 10% दोनों समय बेईमानी कर रहा है। कोई दुकानदार बेईमानी करेगा तो क्या लाभ कमाएगा, तो सीधी सी बात है लाभ हो रहा है। तो देखिए उसी आधार पर बना दीजिए 10 प्लस 10 प्लस 10 गुने 10/100, 0 से 0 कट गया और 10 10 20, और यहाँ क्या बचा, कट करके 1 बचेगा प्लस 1 इक्वल टू 21%। आसान है, ये लाभ हुआ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक आदमी अपनी आय का 45% राशन पर, 15% कपड़ों पर और 20% अन्य मदों पर खर्च करता है। यदि उसके पास 75 रुपये बच जाते हैं तो उसकी आय बताइए। देखिए 100 रुपया किसी आदमी के पास है, 100 रुपया किसी आदमी के पास है, वो खर्च कितना कर रहा है, 45 रुपया, और कितना खर्च कर रहा है, 15 रुपया, और कितना खर्च कर रहा है, 20 रुपया। मतलब 100 रुपया था तो इतना खर्च कर रहा है, तो बच उसके पास कितना रहा है। जब 100 में से ये तीनों जोड़िएगा तो आएगा 80, और 100 में से 80 घटेगा तो 20, यानी कह सकते हैं 20 ये प्रतिशत है, प्रतिशत में जब 20% है, जब 20% बच रहा है तो 75 रुपया है, तो 1% बचेगा तब 75/20, तब 100 रुपये 100% मैंने सब का सब जब बचेगा जो कि उसका आमदनी था, कह रहे कि उसकी आय बताइए, तो 100 रुपया मैक्सिमम 100% की बात है तो मैक्सिमम 100 हो सकता है, तो 75/20 गुने 100, 20 पचे 100, इसको जब निकालिएगा तो 25 2 7 5 35 36 37 375 रुपया है उसकी कुल आमदनी थी। ये आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मोहन अपनी आय का 20% पढ़ाई पर, 30% यातायात पर तथा 25% अन्य मदों पर खर्च करता है। यदि उसकी मासिक आय 500 रुपये हो तो वह क्या बचाता है। कहने का मतलब है कि उसकी मासिक आय है 500, यानी कि 100% आय है, तो उसको कंपेरिजन कर सकते हैं कि 500 है। ठीक है, अब कह रहा है कि 20% पढ़ाई पर, 20% पढ़ाई पर खर्च कर रहा है, 30% यातायात पर और 25% और किसी चीज के लिए खर्च कर रहा है, गर्लफ्रेंड वगैरह पर कर रहा होगा। आप हंसिएगा नहीं। चलिए नेक्स्ट, अब जब इसको घटाइएगा तो बचेगा कितना, 5, और 10 में से 3 2 5 2 7, ये यानी कि देखिए 100 रुपया में से ये क्या कर रहा है, 5 2 7 75, 25 रुपया ये बचा रहा है, 75 रुपया खर्च कर दे रहा है। 100 रुपया में से 25 रुपया बचा रहा है और 75 रुपया खर्च कर दे रहा है, तो कह रहा है कि क्या बचाता है। ठीक है, तो चलिए देखिए इसको इस ढंग से लिखिए, 100 रुपया है तो 500 रुपया है, एक रहेगा तब 500/100 बचा कितना रहा है, 25 रुपया, तो जब 25 रहेगा तो 500/100 गुने 25, 25 चौका 100 काट दीजिए, और इसको 4 से काटिएगा 1, और 4 दूना 8 4 5 20, यानी कि 500 में से 125 रुपया वो बचा रहा है।